Let us now look at how do you decide the residential status of an HUF, a firm, an association of person, a body of individual, local authorities, an artificial jurisdictional person. Now, we saw about the residential status of the individual. There is also the residential status of companies. All other categories are something which are listed out here. And in these cases, they will be resident if such person would be resident in India if the control and management of their affairs is situated wholly or partly in India. If you look at an HUF, who is the person who controls the HUF? It is the karta of the HUF. If the control and management of the HUF is wholly or partly in India, then it will be treated as a resident of India. An HUF can be further an ROR and RNOR. When that will happen, we will just look at it in a short while. But for now, determining residential status of an HUF is dependent on their control and management. If it is completely or partly in India, then it is a resident in India. The same rule applies for a firm. A firm will be a partnership firm, including an LLP, an association of person, a body of individual, a local authority, and other artificial jurisdictional person. This brings us to a conclusion that if the control and management is situated wholly, which means completely outside India, then the concerned person would be a non-resident. तो अगर इंडिया में जो कंट्रोल और मैनेजमेंट है वो पार्टली है या पूरा का पूरा है तब तो ये सब इंडिया में रेजिडेंट हो जाएंगे बट अगर कंप्लीटली आउटसाइड इंडिया है देन इन दैट केस वो नॉन रेजिडेंट होंगे. एच यू एफ के केस में जैसे मैंने आपसे बोला द कंट्रोल एंड मैनेजमेंट ऑफ एच यू एफ इज विद द कर्ता और द मैनेजर. फर्म और ए ओ पी के केस में कंट्रोल और मैनेजमेंट उसके पार्टनर्स या मेंबर्स के पास होता है. नाउ लाइक आई सेड एन एच यू एफ कैन बी अ फर्दर a resident and ordinary resident or resident but not ordinary resident. Jo HUF, an HUF which is a resident in India. Resident kab hogi? Jab uska control and management partly ya wholly India mein hoga. Can be a ROR or RNOR depending on whether the karta of the resident HUF satisfies the additional conditions applicable to individuals. What does this mean? This means कि अगर जो कर्ता है एच यू एफ का वो जो एडिशनल कंडीशंस एप्लीकेबल होती है एक इंडिविजुअल के ऊपर रेजिडेंट या ऑर्डिनरी रेजिडेंट और रेजिडेंट और नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट बनने की वो सेटिस्फाई करता है तब एच यू एफ जो है वो आर ओ आर या आर एन ओ आर बन जाएगी. वो दोनों कंडीशंस हमने काफ़ी बार पहले भी देखी है बट लेट्स जस्ट रीड थ्रू देम वंस अगेन. Which means that karta of resident HUF should be a resident in at least 2 previous year out of 10 previous year immediately preceding the relevant previous year. The stay of karta during 7 previous year immediately preceding the relevant previous year should be 730 days or more. At an individual level, the karta has to satisfy these conditions. An HUF which fails to satisfy any of the additional condition would be resident but not ordinarily resident in India. अगर आप ये दोनों ही इस कंडीशन आपका करता सेटिस्फाई नहीं करता है तब आप आर एन ओ आर हो जाएंगे बट अगर आप ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं तब आप आर ओ आर होंगे. जहाँ तक बात फर्म की है ए ओ पी की है या लोकल अथॉरिटी की है या अदर आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन की है वो केवल रेजिडेंट या नॉन रेजिडेंट हो सकते हैं. उनके केस में आर ओ आर और आर एन ओ आर का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता. चलिए इस चीज़ के ऊपर कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग देखते हैं. द हेड ऑफिस ऑफ एक्स वाई जेड एच यू एफ वॉज सिचुएटेड इन यू के विच मीन्स आउटसाइड इंडिया. वॉट वुड बी द रेजिडेंशियल स्टेटस ऑफ एच यू एफ फॉर प्रीवियस ईयर 17-18
when the affairs of HUF are managed from UK. अगर इंडिया के बाहर हो रहे हैं कम्प्लीटली तो इट्स अ नॉन रेसिडेंट पार्टली फ्रॉम इंडिया. अगर इंडिया से पार्टली या कम्प्लीटली हो रहे हैं देन इन दैट केस इट विल बी अ रेसिडेंट. सेम आंसर हमने सॉल्यूशन में लिखा है आपके लिए. लेट्स लुक एट द नेक्स्ट क्वेश्चन. डिटर्मिन द रेजिडेंशियल स्टेटस इन क्लॉज बी इन द अबव एग्जांपल. क्लॉज बी कौन सा था जब इंडिया में पार्टली उसका कंट्रोल एंड मैनेजमेंट था. इफ़ द कर्ता ऑफ एच यू एफ इज प्रेजेंट इन इंडिया फॉर मोर देन 730 डेज ड्यूरिंग द प्रिसीडिंग 7 ईयर्स ही इज ऑल्सो रेजिडेंट इन इंडिया इन 8 ईयर्स आउट ऑफ द प्रिसीडिंग 10 ईयर्स. यानी वो कंडीशन वन एडिशनल जो है वो भी सेटिस्फाई कर रहा है और सेकेंड भी कर रहा है. क्यों? क्योंकि वो 730 डेज से ज़्यादा था पिछले 7 सालों में और 2 साल से ज़्यादा वो रेजिडेंट था. क्योंकि एच यू एफ का कर्ता ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है. जो एच यू एफ है वो रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरली रेजिडेंट होगी इंडिया में. नाउ अगर बेसिकली हम क्राइटेरिया की बात करें रेजिडेंशियल स्टेटस के, इफ आई जस्ट हैव टू समराइज, अगर स्टे के बेसिस पे हम देखें कि किसका रेजिडेंशियल स्टेटस डिसाइड होता है, वो इंडिविजुअल के केस में है. आप कितने दिन इंडिया में रहे हैं. कंट्रोल एंड मैनेजमेंट के बेसिस पे HUF का, फर्म का, AOP का, BOI का या एवरी अदर आर्टिफिशियल ज्यूरिस्डिक्शनल पर्सन. और अगर मैं ये देखूं कि कंट्री ऑफ इनकॉर्पोरेशन या प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट के बेसिस पे किसका डिसाइड होता है, वो कंपनी है. अब बिकॉज ये पार्ट काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, पर्टिकुलरली ये कॉन्सेप्ट जो है प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट का, हम लोग इसको डिटेल में देखते हैं.